हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आ गए हैं एक और नए वीडियो के साथ। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। ये एक फैक्ट्री में सीलिंग का काम होना था। पफ पैनल से सीलिंग बनानी थी। सीलिंग का काम कंप्लीट हो चुका था और ये फ्लशिंग वगैरह जो भी थी इसकी लग गई थी। सिलिकॉनिंग का भी काम हो चुका था। तो ये हेड चैनल पे सीलिंग लगी हुई थी। दो पार्ट में ये सीलिंग लगी हुई है इसकी, आप देख पा रहे होंगे। फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट, बीच में हेड चैनल लगा हुआ। तो प्रॉपर कंप्लीट हो चुका था। बाकी ये कटिंग करनी रह गई, तो ये कटिंग भी हो रही थी साथ में। दूसरा बंदा वो कटिंग कर रहा था। वो किस लिए कट रहा था? वो डक्ट डक्ट वगैरह के जो पॉइंट देने थे वो उस लिए था, और लाइट के लिए था, क्योंकि लाइट इसके अंदर बहुत जरूरी है। तो लाइट के लिए कटिंग हो रही थी। बाकी सिलिकॉन का थोड़ा सा काम बचा हुआ था लास्ट में कॉर्नर पे, तो लड़का कर रहा था। इस तरह से ये काम कंप्लीट होता है। फिर मिलते हैं आपको न्यू वीडियो के साथ।